ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଁ ସୁଜିତ। ଆଉ ପ୍ରଥମେ ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ନମସ୍କାର ନେଇ ଆସିଛି ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଯେ ବହୁତ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ରେଲୱେ ଗ୍ରୁପ୍ ଡିର ଏକ୍ଜାମ୍ ରିଲେଟେଡ୍ ଭିଡ଼ିଓଟିଏ। ଆପଣ ଯଦି ରେଲୱେ ଗ୍ରୁପ୍ ଡି ପାଇଁ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରୁଛନ୍ତି, ତ ଆଗକୁ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଏକ୍ଜାମ୍ ଅଛି, ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆଜି 22 ସେପ୍ଟେମ୍ବର, ତ ଆଜି ଯାହା ବି କିଛି ଆସିଥିଲା ମ୍ୟାଥମେଟିକ୍ସ ଆଉ ରିଜନିଂ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, ତ ସେ ଭିତରୁ କିଛି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ମୁଁ ପାଇଯାଇଛି, ତ ସେଗୁଡ଼ିକ ସବୁ ଆଜି ଆମେ ଏଥିରେ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ୟା ପୂର୍ବରୁ ଅଲରେଡ଼ି ମୁଁ ପାର୍ଟ 1ରୁ 11 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରିଦେଇଛି, ତାହାର ଲିଙ୍କ୍ ଆପଣ ଏ ଭିଡ଼ିଓର ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ବକ୍ସରେ ପାଇଯିବେ। ପ୍ଲିଜ୍ ଆପଣ ଟିକେ ଯାଇ ଦେଖି ନିଅନ୍ତୁ। ତ ସେସବୁଗୁଡ଼ିକ ପୂର୍ବ ଦିନର କେମିତି କ'ଣ ଆସିଥିଲା କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଜାଣିପାରିବେ। ତ ଆଜି ଆମେ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା ପାର୍ଟ 12। ତ ଭିଡ଼ିଓଟି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଖାଲି ଗୋଟେ ହିଁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ଆପଣମାନଙ୍କୁ, ପ୍ଲିଜ୍ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ ଆଉ ସେୟାର୍ ନିହାତି କରନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ଫ୍ରେଣ୍ଡମାନଙ୍କ ସହିତ ଯେଉଁମାନେ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରୁଛନ୍ତି ଗ୍ରୁପ୍ ଡି ପାଇଁ, ତ ସେମାନେ ବି କିଛି ବେନିଫିଟ୍ ପାଇପାରିବେ ଆଉ ଜାଣିପାରିବେ କି ଏମିତି ସବୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆସିଛି। ତ ଯଦି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବି କରୁନାହାନ୍ତି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ ଆମ ଟେକ୍ ଉପରେ ଚ୍ୟାନେଲକୁ, ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ବି ଦବାଇ ଦିଅନ୍ତୁ ଆଉ ଚାଲନ୍ତୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କ'ଣ ଆସିଥିଲା। ପ୍ରଥମ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆସିଥିଲା ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ, 3ଟି ସଂଖ୍ୟା ମଧ୍ୟରୁ ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟା ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂଖ୍ୟାରୁ 3 ଗୁଣ ଅଟେ। ସେ କ'ଣ କହିଛି ଦେଖନ୍ତୁ, ତିନୋଟି ସଂଖ୍ୟା ମଧ୍ୟରୁ ପ୍ରଥମ ବା ଫାଷ୍ଟ ଫାଷ୍ଟ ସଂଖ୍ୟାଟି ସେକେଣ୍ଡ ସେକେଣ୍ଡ ସଂଖ୍ୟାର 3 ଗୁଣ ଗୁଣ ଅଟେ। ଏ କଥା ସେ ଆପଣଙ୍କୁ କହିଛି। ତ ତାପରେ ଆଉ କ'ଣ ଦେଇଛି ଦେଖନ୍ତୁ, ଏବଂ ତୃତୀୟ ସଂଖ୍ୟାଟି ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂଖ୍ୟାର ଅଧା ଅଟେ। ତୃତୀୟ ମାନେ ଥାର୍ଡ଼, ଥାର୍ଡ଼ ସଂଖ୍ୟାଟି ସେକେଣ୍ଡ ସଂଖ୍ୟାର ବା ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂଖ୍ୟାର ସେକେଣ୍ଡ ସଂଖ୍ୟାର ଅଧା ଅଟେ। ତ ତାପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଉ କ'ଣ ଦେଇଛି ଏଥିରେ ସିଏ, ଯଦି 3ଟି ସଂଖ୍ୟାର ହାରାହାରି 24 ହୁଏ, ତେବେ ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟାଟି ଆପଣଙ୍କୁ ମାନେ ପାଇବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ, ଠିକ୍ ଅଛି, ବା ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟାଟିକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆନ୍ସର୍ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ଯଦି ଯଦି 24 ତାଙ୍କର ହାରାହାରି ହୁଏ ହାରାହାରି ହୁଏ ତେବେ ଫାଷ୍ଟ ସଂଖ୍ୟାଟି କେତେ, ଏଥିରେ ସେ କହିଛି। ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ସେଥିରେ ବୁଝିବା ପାଇଁ ଟ୍ରାଏ କରନ୍ତୁ କି କ'ଣ ଦେଇଛି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ। 3ଟି ସଂଖ୍ୟା ମଧ୍ୟରୁ ଫାଷ୍ଟ ସଂଖ୍ୟାଟି ସେକେଣ୍ଡ ସଂଖ୍ୟାରୁ 3 ଗୁଣ ଅଟେ। 3ଟା ସଂଖ୍ୟା ରହିଛି, ମନେ ରଖନ୍ତୁ, ଏଟା ଗୋଟେ ଫାଷ୍ଟ ସେକେଣ୍ଡ ଥାର୍ଡ଼, 3ଟା ସଂଖ୍ୟା ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଛି। ଏଥିରେ ସେ କ'ଣ କହି ଦେଖନ୍ତୁ, ଫାଷ୍ଟ ସଂଖ୍ୟାଟି ସେକେଣ୍ଡ ସଂଖ୍ୟାର 3 ଗୁଣ ଅଟେ, ମାନେ ଏଇ ସଂଖ୍ୟାର 3 ଗୁଣ ଅଟେ। ଆମେ କ'ଣ କରିବା ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇ ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟା ଦେଇଛି ସେକେଣ୍ଡ ସଂଖ୍ୟାଟି, ଏହାର 3 ଗୁଣ ଏଇଟା, ତ ଆମେ ଏଟାକୁ ନେଇଯିବା ଏକ୍ସ, ତାହେଲେ ଆମେ ଏଇଟା କେତେ ପାଇବା, 3x। କାହିଁକିନା ଏଇ ସେକେଣ୍ଡ ସଂଖ୍ୟାର 3 ଗୁଣ ଏଇଟା, ତ ଆମେ ଏଟାକୁ ଏକ୍ସ ଧରିଲେ ଏଟାକୁ 3x ଧରିବା, ହଁ କି ନାହିଁ, ଆମେ ପାଇଗଲୁ। ତ ତାପରେ ସେ କ'ଣ ଦେଇଛି ଦେଖନ୍ତୁ, ଥାର୍ଡ଼ ସଂଖ୍ୟାଟି ସେକେଣ୍ଡ ସଂଖ୍ୟାର ଅଧା ଅଟେ। ଥାର୍ଡ଼ ସଂଖ୍ୟାଟି ସେକେଣ୍ଡ ସଂଖ୍ୟାର ଅଧା ଅଟେ, ଥାର୍ଡ଼ ସଂଖ୍ୟାଟି ସେକେଣ୍ଡ ସଂଖ୍ୟାର ଅଧା ଅଟେ। ଯଦି ଆମେ ଏହାର ଅଧା ଏଟା, ହଁ କି ନାହିଁ, ଥାର୍ଡ଼ ସଂଖ୍ୟାଟି ସେକେଣ୍ଡ ସଂଖ୍ୟାର ଅଧା ଅଟେ, ଯଦି ଏଇଟା ଆମେ ଏକ୍ସ ଦେଇଛି, ଆମେ ଏକ୍ସ ପାଇଲୁ, ତାହେଲେ ଏଇଟା କେତେ ହେବ, x/2 ପାଇବା। ତ ତାହେଲେ ଆମେ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକୁ ପାଇଗଲୁ, ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟା ହେଲା 3x, ତାପରଟା ହେଲା ax, ତାପରେ ଦେଇଛି x/2, 3ଟା ସଂଖ୍ୟା ଆମେ ପାଇଗଲୁ। ତ ତାପରେ କହୁଛି, ଯଦି 24 ତାଙ୍କର ହାରାହାରି ହୁଏ, ତେବେ ଫାଷ୍ଟ ସଂଖ୍ୟାଟି କେତେ, ଯଦି ତାଙ୍କର ହାରାହାରି ଆଭରେଜ କେତେ 24 ହେଲା, ତ ତାପରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସେ କ'ଣ କହିଛି, ଯଦି ହେଲା ତ ଫାଷ୍ଟ ସଂଖ୍ୟାଟି କେତେ, ତାହେଲେ 3x କେତେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ତ ତାପରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇ 3ଟା ସଂଖ୍ୟାର ସମଷ୍ଟି ବାହାର କରିବା। ଆମକୁ ତ ସେ ସମଷ୍ଟି ଦେଇନି ନା, ତ ସମଷ୍ଟି କେମିତି ବାହାରିବ, ଯେତିକି ତାର ଆଭରେଜ୍ ରହିଛି, ଆଭରେଜ୍ ଆଭରେଜ୍ ଇନ୍ ଟୁ କରିଦିଅନ୍ତୁ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସଂଖ୍ୟା, ନମ୍ବର ଅଫ୍ ନମ୍ବର ମାନେ ଯେତେଟା ସଂଖ୍ୟା ରହିଛି, କେତେଟା, ଗୋଟେ ଦିନରେ 3ଟା ରହିଛି, ତ ଆଭରେଜ୍ ଆମକୁ ଦେଇଛି 24, 24 ଇନ୍ଟୁ କେତେ ସଂଖ୍ୟା 3ଟା, ତ 24 3 ଆପଣଙ୍କର 72 ଆସିଗଲା, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଆମେ ସମଷ୍ଟି ପାଇଗଲୁ, ଏ 3ଟା ସଂଖ୍ୟାର ସମଷ୍ଟି ପାଇଗଲୁ 72। ତ ଆମେ ଏଇଟାକୁ କେମିତି ଲେଖିପାରିବା, 3x + x + 1/2 ଏଇଟା 3x + x + x/2 ଇଜକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ 72 ଲେଖିପାରିବା, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଆମେ ପାଇଗଲୁ ଏଇଟା, ତାପରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ବର୍ତ୍ତମାନ ଏକ୍ସର ଭ୍ୟାଲୁ ଏଇଠୁ ଆମେ ପାଇପାରିବା। ଆମେ ଯେହେତୁ ଆମେ କ'ଣ ପାଇଯାଇଛୁ, ଆମେ ପାଇଯାଇଛୁ ଇକ୍ୱେସନ୍, ଏହାର ଇକ୍ୱେସନ୍ ପାଇଯାଇଛୁ, ତ ଏଠାରେ ଆମେ ବାହାର କରିବା ଏକ୍ସ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ କେମିତି ବାହାର କରିବା ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇଟାକୁ ଆପଣମାନେ ମିଶାଇ ଦିଅନ୍ତୁ, କେତେ ହେଉଛି, 4x + x/2, ଏ ଦୁଇଟା ମୁଁ ମିଶାଇଦେଲି, 4x ହେଲା, ଏଇଟା ଇଏ କରିଦେଲି 72। ତାପରେ ୟାକୁ ଆସିତ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରନ୍ତୁ, କେତେ ହେଇଗଲା ଦେଖନ୍ତୁ, 8x + x, ଏ 2ଟାକୁ ତଳେ ରହିଥାନ୍ତା 2, 2ଟାକୁ ମୁଁ ଆରପଟୁ ନେଇଯାଉଛି, 2×2=4, ତାପରେ 7×2=14, 144 ହେଇଗଲା। ତାପରେ ୟା ସହିତ ଏଇଟାକୁ ମିଶାଇ ଦିଅନ୍ତୁ, 9x = 144,
तापर एक्स एपट गने 144 बाय 9 हो जीवो तो इक्वल टू 16 हो जीवो 16 नुआ 144 तो 16 ही आसीबो एक्स इक्वल टू 16 तापर हमकु से कोन कहि छी फास्ट संख्या टी केते फास्ट संख्या हला 3x हम पाइ छु 3x 3 इनटू x 16 ओके ने तो 16 3 48 तो आपनकर राइट आंसर आ जीवो 48 तो एतिक ही दे छी आपन को खाली माने क्वेश्चन जहा दे छी सेटा को बुझे पई पडियो ता छोडा आ किछि भी नाही एथिरे ठीक छै तो एथरे म आपन को आउथर बुझी दू छी देखंतु जो माने बुझी होले तो वीडियो को आगो को नहीं परिबे किबा स्किप कर देबे आ जो माने न बुझी पारले वीडियो टिको आउथर देखंतु तो देखंतु एथरे म आपन को आउथर बुझी दी छी तो एथरे से कोन कोइ देखंतु क्वेश्चन टा तीनोटी संख्या मधुर फर्स्ट संख्या टी सेकंड संख्या रो 3 गुण अटे तीनटा संख्या रहै छी फर्स्ट संख्या टी सेकंड संख्या रो 3 गुण अटे आमे कोन करलु डायरेक्ट सेकंड संख्या को एक्स नेलु ताले फर्स्ट संख्या 3 गुण हिजबो लेकिन 3x हिजबो तापर से कोन कोछि थर्ड संख्या टी सेकंड संख्या रो आधा अटे थर्ड संख्या केते रही छि देखंतु आमे जानि जुनु थर्ड संख्या केते किंतु सेकंड संख्या रो आधा यार आधा हला एटा ओके ने एक्स बाय 2 ये एक्स छि ये एक्स बाय 2 आम पाई गलु संख्या उडिको एटा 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 तापर कोइ छि जे जदी 24 तांकर हारा हरि हुए 24 हला तांकर हारा हरि हुए तबे फर्स्ट संख्या टे केते फर्स्ट संख्या टे 3x पाइलो आमे तो तापर आमे कोन बाहर करियो देखन तांकर समष्टि समष्टि कोन ता माने नडी की एवरेज इनटू जेटा संख्या रही छि एवरेज केते रही छि 24 रही छि नंबर ऑफ संख्या केते रही छि 3 टा रही छि 1 2 3 24 तापर 72 हे गला 24 3 72 तापर कोन करिवे एटा प्लस एटा प्लस एटा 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 इक्वल टू 72 तो आपनकर ए इक्वेशन टा समाधान कर दियंतु आपनकर आसीबो x इक्वल टू 16 आमको से कोची फर्स्ट संख्या टा बाहर करंतु जेडे की फर्स्ट संख्या हला 3x 3 इनटू x बा 3 इनटू 16 सोत्री 48 हला आपनकर राइट आंसर ठीक अछि तो एटा ही थिला प्रथम क्वेश्चन देखंतु कोन कहि छी 923 टका को से कोन कहि छी एबीसी मध्ये भाग करिया पई जदी एपटर जदीटा लिख देले जदी 923 टका को ए बी सी मध्ये रे केते अनुपात रे भाग करा जीवो देखंतु अनुपात हला 1/2 तापर जो 1/3 तापर जो 1/4 एति के अनुपात रे भाग करा वाला ठीक छै तो एथिरे अनुपात रे भाग करा जाए तबे ए रो भागो केते केते होबो से कथा से पचार छी तो कोन करियो देखंथ किछि नै बहुत सिंपल तो आपन को से कोन कहि छी ए रो तारो भागो केते कहि छी तो केमिति बाहर करिवे देखंथ किछि नै एगुडी करे सब उडा रे कोन करिवे आपन ने एक्स लेखा मल्टीप्लाई कर दियंतु एक्स मल्टीप्लाई करिये माने 1/2 दे छी एक्स रे मल्टीप्लाई कने कोन हि जबो एटा एक्स बाय टू हिजबो ताने आमे एटा एक्स एक्स बाय टू लिख परिवा ओके ने एक्स बाय टू लिख परिवा प्लस एटा को प्लस कर दियंतु या को या से तो भी एक्स मल्टीप्लाई करंतु केते हिजबो एक्स बाय थ्री हिजबो प्लस या से तो भी एक्स मल्टीप्लाई करंतु केते हिजबो यानी कि एक्स बाय फोर हिजबो इक्वल टू केते हबो एटा हबो 923 करंतु तो एथिरे आमे इक्वेशन पाई गलु वर्तमान एई इक्वेशन साइज रे एक्स रो वैल्यू पाई परिवा ओके ने तो आमे जेहेतु ए रो भाग केते नै छु एक्स बाय टू नै छु तो x पाई गले x बाय 2 कर देला आमे a रो भाग पाई जीबा तो प्रथमे ट्राई करियो आमे x रे वैल्यू एथरे बाहर करिया पई ठीक छै तो एथरे कोन करियो देखंतु लसा को नै जानतु एई दिटा एई तीनटा रो लसा को नेले कोन हिजो एटा देखंतु 12 हिजो लसा को 1 2 3 4 रो लसा 12 हला तापर आपन एटा को मिसिया पई ट्राई करंतु मिसेले कोन हिजो जोडा कि 6x प्लस एटा हिजो आपनकर 4x प्लस 3x इक्वल टू 9 2 3 हे गला तापर देखंतु उपरडा को मिसि दियंतु 12 टा अपरट नै कि मल्टीप्लाई कर दियंतु उपरडा मिसेले 13x हे जीवो तो तापर एटा आपन को नै जानतु 9 2 3 * 12 ठीक छै मुए कर देले तोटा अपरट नै गेलै उपर कर देले तापर x इक्वल टू केते हे जीवो आपन को तो एटा अपरट लिखिबा जोडे कि x x इक्वल टू 9 2 3 * 12 / 13 तो जदि आपन ने एकु एस तो काटी देबे एकु एस तो जदि आपन ने काटी देबे केते हे जीवो जोडे कि 13 सता 91 तापर 13 के 13 ओके ने तो तापर आपनकर आसी गलो जटे देखंतु 71 71 * 12 हे गला आपनकर x रो वैल्यू ओके ने 71 * 12 आसी गला x रो वैल्यू आमो कोन बाहर करे पय पडिवो x / 2 बाहर करे पय पडिवो तो x / 2 इक्वल टू केते जीवो 71 * 12 / 2 एटा को एस तो काटि दियंतु 6 जडे कि 6 के 6 742 426 हे जीवो आपनकर राइट आंसर ठीक छै 426 ए रो भाग हो गेला 426 यही हेबो आपनकर राइट आंसर ठीक छै तो ये थिला बस
तो फ्रेंड्स तापर तीन नंबर देखो तीन नंबर कौन दे गोटे कार 4 घंटे 144 किलोमीटर जाए गोटे कार रही गोटे कार 4 घंटे 4 आवर रे केते किलोमीटर जाए 144 किलोमीटर दे 144 किलोमीटर जाए तो तापर आप कौन कह तेबे 9 आवर रे बा 9 घंटे 9 घंटे से केते किलोमीटर जीव से पचार तो कौन करेंगे देखते किसी भी ना बहुत सिंपल एथे आप देखा गोटे कार जोटा कि 4 घंटे एति किलोमीटर हो तो 9 घंटे केमती जीव केते जीव कौन करेंगे देखो यटा को एम थ्री फिर 4 आवर इज इक्वल टू 144 किलोमीटर तो आवर जगह 9 आवर भी लिखीदे हाँ कि नहीं तो आपने कौन करेंगे ये एक्स धन नहीं दिखाँ तो एटा इंटु एटा इजक्वल टू एटा इंटु एटा कर दिखाँ जोटा कि 4x इजक्वल टू 144 इंटु 9 कर दिखाँ तापर एक्स इजक्वल टू 144 इंटु 9 कर दिखाँ बाय 4 कर दिखाँ 4 एटा काटि दिखाँ कटिजी जोटा कि यहाँ कटले 4 3 12 424 तो या सहित या मल्टीप्लाई कर दिखाँ 9 954 रु 4 5 9 3 37 37 5 आप 32 आसो तो जोटा कि 324 किलोमीटर हम ठीक अच्छे तो एति किलोमीटर से 9 घंटे जीव बहुत इजी तो एथे मुझे आउ थ बुझे देखो गोटे कार कौन कला 4 घंटे 144 किलोमीटर गला तो आप पचार जदि 9 घंटा से चलाए बा 9 घंटा जाए तो केते किलोमीटर जीव तो कौन करेंगे आप देखु एटा लिखि दिखुं जमी 4 घंटे 144 किलोमीटर तो 9 घंटे एक्स किलोमीटर धरने एक्स किलोमीटर ठीक है तो एटा इंटु एटा इजक्वल टू एटा इंटु एटा नहीं गले आपने तो काटिकुटा देलापर यहाँ है आपंकर रनसर 324 किलोमीटर तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो 4 नंबर तो 4 नंबर कौन आखिर एथे रही जदि 600 टकर 5% रो 25% केते हम सी पचार 600 टका रही 5% रो 25% के हम कि ना देखु 600 टका लिखिदेली रो जगह मल्टीप्लाई बस दिं 5% परसेंटेज यदि पाख रही थोड़ा कौन कर 5/100 लिखिदेले जी थी मन कर 6% थी तो 6/100 लिखिदेवे 7% थी तो 7/100 लिखिदेवे हाँ कि नहीं तो एमती आपने करेंगे तो मुझे लिखिदेली रो अच्छी तो मल्टीप्लाय 25/100 कर दिंतु तो ये काटिपर आपने तो एटा एटा मुझे काटिदेली कौन करेंगे एटा इस तो 4 कर दिंतु तो तापर एटा को या सहित काटि दिंतु ठीक है काटिदेले के जोटा कि 3 हम 2 काटले ये तार 15/2 हो इक्वल टू 7/7.5 ही हम आपंकर राइट आंसर तो एति टा ही आसो आप ठीक है तो जोटा कि 600 टकर 5% 25% 7.5 टा ही हम तो एटा गोटे आप आसाला क्वेश्चन तो देखो ये आप आसाला जोटा कि 5 नंबर तो 5 नंबर आप कौन आसाला देखो 3/7 इंटु ये देखो 2 9 देता तो तापर देखिए आप 2 × 4/19 तो तापर आप पचार इक्वल टू केते हम तो यहाँ आसाला सिंपलीफिकेसन तो बहुत इजी कि नुहे तो यहाँ केमती कौन करेंगे देखो 3/7 करदे इंटु एटा को कमी आपने सरल करेंगे देखो या सहित मल्टीप्लाय करूँ बा गुणन करूँ ता सहित जी हम या सहित प्लस करूँ तो सेमती एटा को या सहित मल्टीप्लाय प्लस या सहित या जग कर दिंतु ठीक अच्छे तो ये मुझे कौन करी नौ 18 + 1 = 19 = 9 तो तापर इंटु तापर एटा को कौन करेंगे या सहित या मल्टीप्लाय प्लस या कर दिखे तो यहाँ को मल्टीप्लाय कले के 19 × 38 + 4 जोटा कि 42 / 19 तो यहाँ तापर जोटा कि काटि दिंतु काटिदेले कटिज 19 कटला तापर आप जब एटा को काटे या सहित तो कटिज कि आपटा को काटि दिखते एटे 3 रोक 3 3 9 एटा को या सहित काटिदेपरेंगे जोटा 14 × 28 = 14 ही हम ओके नहीं 3 × 3 12 4 3 12 तो यहाँ ही रहा एटा को या सहित काटिदेले आपत आसो जोटा कि आप दुई ही हम राइट आंसर तो बहुत इजी थी किसी भी हार्ड नुह एटा तो तापर देखो 6 नंबर 6 नंबर आप कौन आसाला देखो 3 8 13 18 23 तो तापर मागिजी डैश हम तो यहाँ आपन 3 8 13 18 23 तापर डैश तो यहाँ आप होमवर्क तो प्लीज मत आप कमेंट कर जन दिंतु तो देखि दिंतु भितर के डिफरेन्स रही आपको गोटे हिंट्स दे दीजिए जोटा कि कैसे डिफरेन्स अच्छी तो तापर भी से डिफरेन्स हम ठीक है तो प्लीज मत ये कमेंट कर जन दिंतु जोटा कि 6 नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन आप कौन आस देखते गोटे जिनस को 630 टकर बिकिले ठीक है बिकिले 10% क्षति हुए तेबे जदि से जिनसटी को 910 टकर बिकिले केते लाभ हबो
तो एथेरे बहुत इजी क्वेश्चन खाली आपन को बुझा पड़ो देखो गोटे जिनस 36 टका रे बिकिले के 36 टका 630 तो आपणकर केत प्रतिशत क्षति हुए जोटा कि 10% 10% आपंकर क्षति हो तेब जोटा कि 990 टकर बिक्रे के प्रतिशत लाभ हो सी कही आप तो एथेरे आम प्रथम देखा कि एत टा आम जब बिकवा एत टकर बिकिले आमर एति क्षति हो हाँ कि नहीं तो आम के कि जहाँ भी आम जी टाँग दे कि आमर 100% जोटा कि आपंकर सेलिंग प्राइस एटाला सेलिंग प्राइस एटाला सीपी बा कॉस्ट प्राइस कॉस्ट प्राइस माने किणा मूल्य जहाँ भी आम कि आम 100% हाँ कि नहीं जदि आम गोटे जिनस किणिलु 100% टाँग दे कि 100% टकर आम किणिलु तो सेटा जब आम 90% बिकवा कम करके बिकवा तो आमर 10% क्षति हे कि ना आपण भावंतु 10% सीआर सीओ तो क्षति हे ताले आमर जोड़े क्षति होती 10% आम बिकिचु के 90% हम बिकिचु हाँ कि नहीं तो आमर जी बिकिचु मान 630 टाँचा तो यहाँ आपंकर कौन आसगला यहाँ आप सेलिंग प्राइस बिक्री मूल्य आसगला के 90% हाँ कि नहीं तो ये आम पाइबा देखो आपण 630 इजकल टू के 90% होती आमर 910 टाँचा को कैसे हम 910 टाँग केसेंटेज हम मन करूँ x% नहीं जातु आम तो जानू फर्मूला एटा इंटू एटा इजकल टू एटा इंटू एटा बहुत सिंपल फर्मूला तो कौन लिखिपर मुझ 630 इंटू एक्स इजकल टू 910 इंटू 90 तो ये आम डायरेक्ट एटा भी काटिपर एटा काटिपर तो एपटे जेहेतु रही एटा काटि दिंतु एटा काटि दिंतु आपंकर कैसे 763 तो डायरेक्ट मुझे एटा काटिदे कि 9 भी एटे काटिदेली ठीक अच्छे तो आप ये 7 रहा तो आपटा को भी काटिपर जोटा कि 1330 हो मैंने जोटा कि 1391 130 होगा जोटा कि एक्स इजकल टू आपंकर 130 आसला तो आम के परसेंटेज एक्स पाइल 130% पाइल ठीक अच्छे तो आम देखते एप से आमको पचारे परसेंटेज लाभ है आम गोटे जिनस को 100% कि जदि आम बिकला बेल जेटा को 130% बिकवा बुझानु कथा तेल आम के परसेंटेज लाभ हम ओबियसली 30% ही लाभ हम हाँ कि नहीं तो आपंकर रईट आंसर 30% आसोर एति परसेंटेज आमर लाभ हम जदि आम गोटे जिनस को 910 टकर बिकवा तो यह हिंसा मान पूरा डिटेल्स रे तो बहुत इजी क्वेश्चन थी यहाँ तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन आप कौन आस देखो 9 नंबर 5टी लगातार युग्म संख्यार हाराहारी दे 40 हेले सबुठ बड़ संख्याटी के युग्म संख्या देखिए आपको मैंने लगातार युग्म संख्या मन करूँ आप स्टार्टिंग स्टार्ट करूँ युग्म संख्या जमी मन करूँ 2 तापर 4 तापर युग्म संख्या कौटा जोड़ाक 2 द्वारा कटि जापर 6 8 10 तो ये सब लगातार 5टी युग्म संख्या हाँ कि नहीं तो तार हाराहारी देते 40 दे तो आम कौन करवा देखूँ जु 5टी जी युग्म संख्या नहीं जब आप लगातार तो ताल तार मिडिलटा ही हम हाराहारी तो आपड़ी या मिसई दिंतु या मिसई दिंतु ठीक है तो यार हाराहारी जब बाहर करेंगे तो आपंकर मझी संख्याटा ही हम हाराहारी तो आम कौन करवा 5टा गार पक दि 2 3 4 5 5टा गार तो ए मझी संख्यार आम 40 लिखिद हाँ कि नहीं तो एपट को 2 2 कमी कमी आसब के 38 हम 36 तो एपट को 42 44 ही हो तो ये से आपन कौन पचार सबुठ बड़ संख्याटी कौटा बड़ संख्या जब आप पचारा सबुठ सान संख्याटी कौटा 36 ही था तो एगुट सब देखते युग्म संख्या तम मैंने 2 2 कम यारू ए 2 कम यारू ए 2 कम तो सेमती यारू ए 2 बड़ यारू ए 2 बड़ तो लगातार 5टा आम पाइलु तो से आपंकर राइट आंसर ए भितर कहते आस लगातार जो बड़ संख्या आपको पचार तो यहाँ ही हम 44 जोटा कि राइट आंसर ठीक अच्छे तो ये गोटे आसे 11 नंबर तो 11 नंबर कौन आस देखु राम गोटे कम को 12 दिन में आ साम गोटे कम को 15 दिन में कै कौन कही आपको यहाँ बहुत इजी राम गोटे कम को 12 दिन आ साम गोटे कम को 15 दिन में कै तो जी से मिसिकी करेंगे तो से कमटी को कतदिन करेंगे बहुत इजी क्वेश्चन किसी ना यहाँ को ए धरतु यहाँ को बी धरतु मन करूँ तो फर्मूला कौन हो आपर ए इंटु बी बाय ए प्लस बी ए इंटु बी बाय ए प्लस बी ठीक है तो मिसिकी जदि से करेंगे राम प्लस साम तो आप फर्मूला ही आसो जोटा कि आपंकर के आपंकर 12 × 15 जोटा कि 180 ही हो बाय आपंकर 37 हो तो यहाँ जदि से मिसिकी करेंगे जोटा कि आपंकर के 6.6 आसा आपंकर के जोटा कि 6 2/3 ही
हो आप रईट आंसर ठीक है। जब यहाँ को आप पॉइंट सिक्स को आम टू बै थ्री भी लिखिपर जब आप आंसर भी देखिए यहाँ भी लिखिपर कि आंसर देते यहाँ भी आपने देखिपारे तो ये खाली फर्मुला को आपको मन रखापी पड़ो तो ये हिंसा आपंकर रईट आंसर ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ ही भिडियोटे मैथ आउ रिजनिंग जहाँ भी आसाला 22 सेप्टेम्बर तो आम डिस्कस कल ए तो आशा करूँ आपको भिडियो भल लगे से सियोर गोटे गोटे लाइक कर दिंतु आउ सेयर करूँ आप फ्रेंड मान सहित मैंने ह्वाट्सअप फेसबुक सहित जब सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब भी कर दिखाँ आम टेक ऊपर चैनल को आउ थैंक यू फॉर वाचिंग।